551 मन से लक्ष्मण पास थे तन से कर प्रहार रावण को रघुपति बलि देते गहरी मार राघव ने निज बाण से रावण दिया खदेड़ उसके दल बल के व्यूह सप्तव दिए उधेड़ रथ पर रथ उसके तभी तोड़े करके जो अनुज जहां था वहां से किया दुष्ट को देख अनुज को पड़ रहा अचेत अति चुपचाप उसका सिर ले गोद में राघव किया विलाप बोले राघव अनुज दुलारे पहले भी दुख थे तो भारे इस पर विषम दशा यह तेरी धैर्य तोड़ रही है मेरी विजय समर मुझे नहीं भाता जीना भी दूभर हो जाता व्यर्थ काम हुए सब मेरे देख अंग शिथिल पड़े तेरे जो था वन में मेरा साथी जिसने किया मुझको सनाती सुख दुख में जो मेरा संगी रहता बना सदा अंगांगी आज पड़ा जब यह है ऐसे मेरे सुख है दुखड़ों जैसे ये दिन भाग्य ने दिखलाए निष्फल सभी यत्न बनाए वन में मेरा बन सहचारी जो तू आया आज्ञाकारी यमपुर को त्यों साथ तुम्हारे मैं भी चलूंगा बंधु प्यारे जग में जन मिलते सुखदाई दुर्लभ मिलते तुझसे भाई अनुज बिना धन संपत पी के मुझे राज्य ना सूझे नी के तुझ बिना यदि अवध में जाऊं वहां सुमित्रा को क्या बताऊं पूछेगी कौशल्या माता कहां अनुज है तेरा भ्राता भरत शत्रुघ्न दोनों प्यारे कहे कहां है बंधु हमारे किस मुख से बोलूंगा बानी कष्ट करी कटु क्लेश कहानी मैंने कर्म किए क्या ऐसे जिनके फल मिलते इस जैसे हत हुआ तू बंधु मेरा मुझको विपदा ने है घेरा मुझे छोड़ अनुज नहीं जाना अपने को प्यारे अपनाना उठो निहारो मुख को खोलो एक बार तो मुझसे बोलो
पास खड़ा मैं तो हूँ रोता, दीन दुखी अति व्याकुल होता। एक बार राघव कह देना, पुनः मौन चाहे कर लेना। पहले जब मैं था घबराता, सिया विरह में पीड़ा पाता, तब तू था मुझको समझाता, क्यों ना आज धैर्य बंधाता। राघव का यों सुनकर रोना, जल ही नामी नामत होना। विषज बने सुषेण जी बोले, वचन धैर्य तुला पर तोले। यह संताप तजो रघुराई, मरा नहीं है तेरा भाई। चिन्ह नहीं इस पर है कोई, मृत तनों पर होते जो ही। भीतर से लक्ष्मण है जीते, करो शोक से दिल मन रीते। सूक्ष्म सांस तो आ रहा है, हृदय गति भी दिखा रहा है। ये ऐसे हैं जो वो सोते, मूर्छा में ले गहरे गोते। उसने तब हनुमान निहारा, सोम सुनो यह वचन उचारा। गिरी महोदय दहनी चोटी, उस पर एक जगह है छोटी। विशल्य करनी औषधि गाई, स्वासावर्ण्य करनी है बतलाई। संजीव करनी शुभ संधानी, चारों औषध वहाँ बखानी। बहुत वेग से नरवर जाओ, उक्त औषधे लेकर आओ। सुषेण आज्ञा सुनकर ऐसी किए वे गतिवर वायु जैसी। गए पहुँचे वहाँ जब सोई, जड़ी पहचान सके न कोई। भूमि उखाड़ी कर चतुराई, उसने दल मेला दिखलाई। विषजवर्य ने वह पहचानी, हनुमत की वर महिमा मानी। वैद्य ने विधि से पिसवाई, अति सूक्ष्म चूर्ण करवाई। लक्ष्मण को बूटी सुंघाई, चेतनता उसमें फिर आई। दूर हुई कुंवर की पीड़ा, दल में बड़ी हर्ष की क्रीड़ा। जय जय नाद सर्व दिश गाजे, आई बधाई बजे बाजे। राम चंद्र चांद सम्राजे, सैनिक तारक बीच विराजे। बोले मुख से आओ आओ, वीर कंठ से कंठ मिलाओ। यो कहकर निज हस्त बढ़ाया, रघुपति ने वह गले लगाया। बंधु मैं तो हूँ बड़भागी, देख तुझे जीवित अनुरागी। पुनर्जन्म तेरा है माना, मैंने निज को जीवित जाना। हर्ष अश्रुवे बहुत बहाते, ये पुनः उसे कंठ लगाते। वो विनम्र लक्ष्मण जी ने, सुन सब वचन प्रेम रस भी ने। कहा प्रभु ना करिए देरी, अरे को हन दो तो इस बेरी। सूर्य छिपने पीछे पाए, पहले शत्रु मना ही जाए। बड़ी प्रतिज्ञा यह अब धारो, ऋषि मुनियों के दुख निवारो। लक्ष्मण के सुनकर वचन रामचंद्र विद्वान, देव मुनि ऋषि त्राण को उद्यत हुए बलवान। वृद्ध अबल बाला बहु निरअपराध विशेष, दलन दमन थे देखते प्रतिदिन नए कलेश। पीड़ित आर्य लोग थे, उन सब की हो त्राण। इस कारण रघुदेव ने लिए हाथ में बाण। था तो सुरक्षित तब नहीं किसी का तन सुप्राण। इससे लेकर शस्त्र को चढ़े आप गुणगान। आर्य भूमि नहीं रहे परदेशी के हाथ, इस कारण से ले धनुष चले वीर रघुनाथ। नीति न्याय की पालना पले धर्म आचार, भूमि सुरक्षित सर्व जन देश भन निवार। नारी जन का मान हो कभी न हो अपहार, रामचंद्र जी ने तब खड़े किए हथियार। सर फेंके रघुराज ने रावण पर दुखकार, उसने भी निज बाण का बांध दिया तब तार। रथ पर रावण रूढ़ था, राघव थे बिनियान। द्वंद्व युद्ध कारण इस
पवन पास ज्योंदी बीधा राम चंद्र को सहस्त्र सर के साथ रावण ने अति होक पित करे दिखाए हाथ शत्रु बाण के घाव से राघव ने अडोल अरि से ते तो लड़ रहे धनुष बाण को तोल जैसे दो हो केसरी अथवा दो गजराज ऐसे दोनों वे भिड़े रावण राघव राज सागर दो जैसे भिड़े लेते टक्कर ठीक ऐसे थे वे लड़ रहे वीर दोनों निर्भीक ताना बाना थे बने ओत प्रोत हो बाण नभ में शक्ति ने स्वयं जाल दिया था तान बाण जाल की तान से पंछी गण भयभीत ऊपर नीचे बट गए निरख स्थान विपरीत जटिल जाल के छिद्र से चंद्र विकिरण समूह पड़ता था रण खेत पर चमका सैनिक व्यू उर्धक मन पातन अधे दो और लगातार सरका था जिससे बना तंबू पम विस्तार उसके जीने छेक से रवि बिंब बना सोम समर जन की मुख्य बलि लेता सुनता स्तोम शस्त्र कवच मणि मुकुट पर चमक झलक के संग मानो अपने लोक से बोलता वचन व्यंग राघव करते विद्ध जब रावण का कर रोष होता वानर दलों में ऊंचा तब जय घोष रावण देता बींद जब रघुपति को चल जाता विजयनाद दल असुर में होता ले अतिचाप भरे सरोवर को यथा बहुत उमड़ घन नील बाण वर्षा से असुर ने भरी देवतन झील रघुपति बोले हे अभिमानी गई वीरता तेरी जानी चोरी कर हर लाया नारी है तू परवनिता अपहारी विनष्ट करी मर्यादा सारी आतताई हो अत्याचारी पंचवटी में चोर यथा ही जाकर तूने तभी तथा ही हरण करी थी देवी सीता अब तो बचे ना तू जीता कपट कला टूटेगी तेरी मरण शैया होगी इस बेरे वेश बदल कर रच कर माया भिक्षु ब्राह्मण रूप बनाया वनितावन में देख अकेली तूने हर कर रथ में ले ली फिर भी है तू शूर कहाता कायर बन से नहीं ल जाता आज सामने मेरे आया घेरे देव तुझे है लाया तुझे मृत्यु पथ दिखाता यमपुरी को मैं हूँ पहुँचाता तब आते खींचेंगी चीले जब टुकेंगी बाण की कीले गीद नोच खाएंगे छाती काक डार भी चूच लगाती गीदड़ फोड़ेंगे तन तेरा मृत्यु ने है तुझको घेरा महाअस्त्र अगस्त कसौंपा राघव ने वह विधि से अनुपा माथे रथ को भेदनकारी शिला भीत को छेदनकारी अचूक अमोग घन घन नादी हनन देता कर प्रतिवादी दीप्ति रखता सूर्य जैसी गति उसकी थी बिजली ऐसी राघव ने तब खींच चढ़ाया रावण हृदय लक्ष्य जमाया चम चम करता जो वह छोड़ा उसने जा अरि हृदय तोड़ा रक्त लिप्त भूतल से होता आया भय से शत्रु डबोता राघव बाण कोश में आया चुप चाप हुआ शांत समाया भूचल से गिरे गिर जो ही असुर गिरा भू पर तब त्यों ही आसुर सेना सब तब हारी भाग उठी भय की भय मारी वानर उनके पीछे दौड़े करते भूमि पर उन चौड़े राघव का संकेत ही पाते शांत हुए तभी चुप चुपाते लौट पड़े जहाँ तहाँ से ही टेढ़े हुए शस्त्र सबके ही असुर घुसे लंका में रोते हार मार से दुखित होते रघुपति दल में जय जयकारे जय सिया राम गूंजे नभ तर छूते भारे जय सिया राम देवगण कुसुम बरसाए जय सिया राम देने बधाई ऋषि मुनि आए जय सिया राम ते हर्ष में सैन्य समाजी जय सिया राम वर्षा पर हो यथा वन राजी जय सिया राम मुखिया फूले तन न समाते जय सिया राम कमलो संवि
सिद्ध अति भाते जय सियाराम, चमक रहे थे वानर ऐसे जय सियाराम, घन बिन तारा गण हो जैसे जय सियाराम, हर्षित कर्ष उन्होंने पाया जय सियाराम, उन पर आया रंग सवाया जय सियाराम, जहाँ देखो आनंद वहाई जय सियाराम, मोद मनाते जाए जहाई जय सियाराम, झंडे थे ऊंचे लहराते जय सियाराम, विजय हर्ष थे सर्व मनाते जय सियाराम। परिशिष्ट पृष्ठ संख्या 592, नाम महिमा। नाम में नामी यूं बसे, पुष्प में ज्यों सुवास, शब्दार्थ गुण गुणीवत कहे एक निवास, नाम देह नामी है देही, व्याप्यय व्यापक माने वे ही, इससे ऋषि संत मुनि ज्ञानी शब्द में इष्ट ध्याते ध्यानी, राम नाम पावन वे गाते, परम पुरुष है ध्येय बताते, सब शक्तिमय ईश्वर जो है, परम पुरुष परमात्मा सो है, आनंद कंद चित घन अविनाशी, राम नाम नामी सुख राशि, राम नाम से मिलता ऐसे सुरसरी में शीतलता जैसे, आखर मधुर मनोहर दो बरन विलोचन जन जिय जो, सुमेरत सुलभ सुखद सब काहू, लोक लाहु पर लोक निबाहु, रामुख से उचारते पाप बही सब जाए, फिर भीतर आवे नहीं माँ कपाट हो आए, राधुन मूलाधार से जैवी शक्ति जगाए, माँ दसवें द्वार तक तभी उसे पहुँचाए, इससे साधनशील सियाने सहज योग भी इसको माने, राम नाम में बेरम जाते नीरस सुर सुखों को बनाते, शब्द नाम कहिए अविनाशी है सब रूपाकार विनाशी, एक देश में रूप सुहावे सर्व देश में नाम समावे, नव पुरातन क्षीण हो जाते रूप भिन्नता सदा दिखाते, शब्द एक रस रहे सदा ही भिन्न भेद ना पावे कदा ही, करता कल्पित रूपाकारा देश काल से नाम अपारा, नामी नाम अनंत बताए रूपाकार शांत है गाए, बड़ा रूप से नाम बखाना सब गत समदिक काल में जाना, संत जनों ने नाम बढ़ाई इससे अधिक रूप से गाई, समुझत सरिस नाम अरुनामी प्रीति परस पर प्रभु अनुगामी, नाम रूप दुईसीस उपाधि अकत अनादि सुसामझी साधि, को बड़ छोट कहत अपराधो सुनि गुन वेद सुसमझ साधु, देखई रूप नाम आधीना रूप ज्ञान नहीं नाम विहीना, रूप विशेष नाम बिनु जाने कर तलगत न परही पहचाने, सुमरिय नाम रूप बिन देखे आवत हृदय स्नेह विशेषे, नाम रूप गति अकथ कहानी समझत सुखद न परति बखानी, अगुन सगुन विच नाम सुसाखी उभय प्रबोधक चतुर दुभाषी, राम नाम बन दीप धरो जीह दे हरिद्वार, तुलसी भीतर बार हूँ जो चाहसी उजियार, नाम जीह जपि जाग ही जोगी बिरति बिरंची प्रपंच वियोगी, ब्रह्म सुख ही अनुभव
बहि नाम जन आरत भारी, मिटहि को संकट हो ही सुखारी। राम भगत जग चारि प्रकार, सुकृति जाने वो नग उदारा। जहूं चतुर कहूं नाम आधारा, ज्ञानी प्रभ विशेष प्यारा। चहूं जुग चहूं श्रुति नाम प्रभाओ, कलि विशेष नहीं आने उपाओ। सकल कामना हीन जे राम भगति रसलीन, नाम सुप्रेम पीयूष हृदय तिनहु किए मन मीन। अगुन सगुन दुई ब्रह्म स्वरूपा, अकथ अगाध अनादि अनूपा। मोरे मत बड़ नाम दूहते, किए जेहि जुग निज बस भूते। एक उदार गत देखिए एकु, पावक सम जुग ब्रह्म विवेकु। उभय अगम जुग सुगम नाम ते, कहु नाम बड़ ब्रह्म राम ते। व्यापक एक ब्रह्म अविनाशी, सत चेतन घन आनंद राशि। अस प्रभु हृदय अछत अभिकारी, सकल जीव जग दीन दुखारी। नाम निरूपन नाम जतन ते, सो प्रगटत जिमि मोल रतन ते। निर्गुण ते एहि भांति बड़, नाम प्रभाव अपार। कहूं नाम बड़ राम ते, निज विचार अनुसार। श्रद्धा प्रीति भावना राम में सुविश्वास, जब सिमरन आराधना कही भक्ति शुभ रास। संश रहित विश्वास जो अनन्य निश्चय संग, निर्भर होना राम पर भक्ति पराभंग। सरल सत्य पथ समझिए मोक्ष धाम का एक, राम भक्ति निश्चय अचल अविचल नाम की टेक। जन सेवा सत्कर्म सब भक्ति धर्म कहलाए, पर हित परता सतत भी भक्ति में आ जाए। ज्ञान कर्म बिन प्रीति न होते, ज्यों सलिल बिन सरते न सोते। त्यों भक्ति बिना ज्ञान कमाई, कहीं कदापि न पड़े दिखाई। सुकर्म ज्ञान में प्रीति जो हो, भक्ति रूप ही जानो सो सो। इष्ट में प्रीति भक्ति कहाती, इष्ट ज्ञान से पाई जाती। ज्ञान सुकर्म भक्ति सुखदाई, तीनों एक जानिए भाई। ज्ञान कर्म सामन्वय सोहे, भक्ति भाव में अति मन मोहे। ऐसे भक्ति है बड़ी ज्ञान कर्म से जान, जिसमें रहते एक हो सभी सुकर्म सुज्ञान। जे असी भक्ति जानी परिहर ही, केवल ज्ञान हेतु श्रम कर ही। ते जड़ काम धेनु ग्रह त्यागी, खोजत आकु फिरही पैलागी। सुन खगेश हरि भक्ति बिहाई, जे सुख चाहि आने उपाय। ते सठ महा सिंधु बिनु तरनी, पैरी पार चाहि जड़ करनी। ज्ञान पंथ कृपान के धारा, परत खगेश होई नहीं बारा। जो निर्विघ्न पंथ निर्बहि, सो कैवल्य परम पद लहि। अति दुर्लभ कैवल्य परम पद, संत पुराण निगम आगम बद। राम भजत सोई मुक्ति गुसाई, अनहेचित आवई बरियाई। दिमितल बिनु जल रहि न सकाई, कोटि भांति को करे उपाय। तथा मोच सुख सुन खगराई, रहि न सकई हरि भगति बिहाई। अस बिचारे हरि भगत से आने, मुक्ति निरादर भगति लुभाने। भगति करत बिनु जतन प्रयासा, संस्कृति मूल अविद्या नासा। भोजन करे
सुहाई। सेवक सेवे भाव बिनु भवन तरई उर्गारी, भजहु राम पद पंकज अस सिद्धांत बिचारी। राम भगति चिंता मणि सुंदर बसई गरुड़ जाके उर अंतर, परम प्रकाश रूप दिन राति नहीं कछु चाहिए दिया घृत भाती। मोह दरिद्र निकट नहीं आवा, लोभ बात नहीं ताही बुझावा। प्रबल अविद्या तम मिट जाई, हारहिं सकल सलभ समुदाय। खल काम आदि निकट नहीं जाही, बसई भगति जाके उर माही। करल सुधा सम अरिहित होही, तेहि मनि बिनु सुख पाव न कोई। व्यापहि मानस रोग न भारी, जिनके बस सब जीव दुखारी। राम भगति मनि उर बस जाके, दुख लव लेस न सपने हुताके। शिव अज सुख सन कादिक नारद, जे मुनि ब्रह्म विचार विसारत। सब कर मत खग नायक एहा, करई राम पद पंकज नेहा। श्रुति पुराण सब ग्रंथ कहाही, रघुपति भगति बिना सुख नाही। कमठ पीठ जामहि बरु बारा, बंध्या सुत बरु काहु ही मारा। फूल ही नभ बरु बहु विधि फूला, जीव न लह सुख हरि प्रतिकूला। त्रिषा जाई बरु मृग जल पाना, बरु जामहि सस शीस बिसाना। अंधकार बरु रव ही न सावे, राम विमुख न जीव सुख पावे। हिम्मते अनल प्रकट बरु होई, विमुख राम सुख पाव न कोई। बारी मथे घृत होई बरु, सिकता ते बरु तेल। बिनु हरि भजन न भव तने, यह सिद्धांत अपेल। तीर्थाटन साधन समुदाई, जोग विराग ज्ञान निपुनाई। नाना कर्म धर्म व्रत दाना, संयम दम जप तप मखनाना। भूत दया द्विज गुरु सेवकाई, विद्या विनय विवेक बढ़ाई। जह लगी साधन वेद बखानी, सब कर फल हरि भक्ति भवानी। भक्ति हीन बिरंचि किन होही, सब जीवहु सम प्रेमम सोई। भक्तिवंत अति नीच प्राणी, मोहि प्राण प्रिय असि मम बानी। राम कृपा कही सुख देनी, ताप पाप पातक हर लेनी। राम दया सब दोष न सावे, देवे राम तभी जन पावे। निज अनुभव अब कहूं खगेसा, बिन हरि भजन न जाहि कलेसा। राम कृपा बिन सुन खग राई, जानि न जाई राम प्रभु दाई। जाने बिनो ना होई परतीति, बिनु परतीति हो ही नहीं प्रीति। प्रीति बिना नहीं भगति दिड़ाई, जिमि खगपति जल कै चिकनाई। बिनु गुरु हो ही कि ज्ञान, ज्ञान की हो ही विराग। बिनु गावे ही वेद पुराण, सुख की लई हरि भक्ति बिनु। को विश्राम की पाव, तात सहज संतोष बिनु। जल कि जल बिन नाव, कोटि जतन पची पची मरे। बिनु संतोष न काम न साही, काम अछत सुख सपने हुनाही। राम भजन बिनु मिटहि कि कामा, थल विहीन तरु कबहु कि जामा। बिनु विज्ञान की समता आवे, को अवकाश कि नभ बिनु पावे। श्रद्धा बिना धर्म नहीं होई, बिनु महि गंध कि पावे कोई। बिनु तप तेज कि कर बेस्तारा, जल बिनु रस की होई संसारा। शील की मिल बिनु बुध सेवकाई, जिम बिनु तेज न रूप गुसाई। निज सुख बिनु मन होई कि धीरा, परस की होई विहीन समीरा। कवनी सिद्धि की बिनु विश्वासा, बिनु हरि भजन न भव भय नासा। बिनु विश्वास भक्ति नहीं, तेह
सपने हूँ जीवन ले विश्राम। निर्वासित निज देश से पारावण अपमान, भीत विभीषण आ गया शरण राम को मान। शंकित मन कपिराज आ बोला हे रघुराज, असुर अनुज आपको मिलना चाहे आज। शरण त्राण है याचता होकर बहुत विनीत, आसुर माया से कहीं काम न हो विपरीत। बंदी बनाकर अब उसे रखे हो सावधान, देव यदि आदेश दो होवे वही निदान। सुन सब वचन सुग्रीव के बोले दीन दयाल, नीति हितयुत वाक्य है तेरे वंजन पाल। पर शरणागति जो जन चाहे तेरा हूँ सविश्वास दिलाए, मम प्रण है उसे अपनाना, शरण मिले निर्भय बनाना। शरणागत कहूँ जे तो जही निज अनहित अनुमानी, ते नर पावर पाप मै तिन्ही बिलोकत हानि। कोटि विप्र बदला गही जाहु आए सरन तजहु नहीं ताहु। सन्मुख हो ही जीव मोहि जब ही, जन्म कोटि अघना सही तब ही। पाप बंद कर सहज स्वभाव, भजन मोर ते ही भाव नकाओ। जो पै दुष्ट हृदय सोई होई, मोरे सन्मुख आव की सोई। निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल चित्र न भावा। भेद लेन पठवा दस सीसा, तब हुन कछु भय हानि कबीसा। जो सभीत आवा सरनाई, रखऊं ताही प्राण की नाई। घनिष्ठ संबंध ईष्ट से जोड़े, जीवन जाए तो भी न तोड़े। प्राण पण से शुभ प्रण पाले, कोटि कष्ट पर टले न टाले। सब नातों से ऊंचा नाता, इष्ट देव का समझा जाता। इस पर राम कथन है आया, गुणी जनों ने यथा बताया। मिला विभीषण राम को बोला दीन दयाल, चरण शरण में लीजिए करिए मुझे निहाल। आश्रित जन मुझे अब जानो, दीन दुखी को अपना मानो। मेरे अब तुम हो पितु माता, बंधु सखा सुहृद परित्राता। चरण पड़े को प्रभु ने उठा के, सच्चे भाव से कंठ लगा के। कुशल क्षेम सब पूछे ऐसे, सगे सुबंधु पूछते जैसे। अब पद देख कुशल रघुराया, जो तुम के नि जानी जन दाया। तब लगी कुशल न जीव कहूँ, सपने हूँ मन विश्राम। जब लगी भजत न राम कहूँ, शोक धाम तज काम। तब लगी हृदय बसत खल नाना, लोभ मोह मच्छर मदमाना। जब लगी उर न बसत रघुनाथा, धरे चाप सायक कटि माता। ममता तरुण तभी अंधियारी, राग द्वेष उलोक सुखकारी। तब लगी बसती जीव मन माही, जब लगी प्रभु प्रताप रवि नाही। अब मैं कुशल मिटे भय भारे, देखी राम पद कमल तुम्हारे। तुम कृपाल जा पर अनुकूला, ताहि न व्याप त्रिविध भव सूला। मैं निसिजर अति अधम सुभाऊ, शुभ आचरण कीन नहीं काऊ। जासु रूप मुनि ध्यान न आवा, तेहि प्रभु हर हृदय मोहि लावा। अहो भाग्य मम अमित अति, राम कृपा सुख पुंज। देखऊ नयन बिरंज, शिव से जुगल पद कंज। सुनहु सखा निज कहु सुभाऊ, जानहु सुंडि शंभु गिरि जाऊ। जो नर हो ही चराचर द्रोही, आवे सभय शरण तकी मोही। तज मद मोह कपट छल नाना, करूं सत्य तेहि साधु समाना। जननी जनक बंधु सुत दारा, तन धन भवन सुहृद परिवार। सब के ममता ताग बटोरी, मम पद मन ही बांधि बरि डोरी। समदर्शी इच्छा कछु नाही, हर्ष शोक भय
सारी के संत प्रिय मोरे धर्म देह नहीं आन निहोरे सुन लंकेश सकल गुण तोरे ताते तुम अतिशय प्रिय मोरे जो जन होवे लंपट द्रोही बुरे विवादी वैरि विमोही कलह अकारण करते जोही दुराग्रही दुर्मानी सोही मदमट कुशट कुपट घमंडी गंभी चल जन बहु पाखंडी अन अधिकारी कुव्यसनी जाने बने व्यर्थ उन्हें समझाने सागर सम्मुख धनुष उठा के रघुपति बोले शक्ति दिखा के लक्ष्मण बाण सरासन आनो सोशो बारि दी बिसिक कृषानु सठ सन विनय कुटिल सन प्रीति सहज कृष्ण सन सुंदर नीति ममतारत सन ज्ञान कहानी अति लोभी सन विरति बखानी क्रोध ही सम काम ही हरि कथा ऊसर बीज बहे फल जथा पक्षपात से रहित जो राग द्वेष से दूर वर्जित वैर विरोध जो कहे संत गुण पूर समझो सज्जन संत शुचि जिनमें जनहित प्यार सत्य मृदु प्रिय सुवचन बोले पर हित प्यार सौम्य रूप शांति सदन शुभ घर सब सुखकार दीनहीन के दुख हरे कर सेवा उपकार ऐसे संत मिले ना जब ही कलह कपट छल बढ़ते तब ही दंभ द्वेष की फैले माया कुकर्म पाप अधर्म की काया जो कुछ शुभ सुकृत है जन में संत देन सब समझो मन में धर्म कर्म हित मेल भलाई संत समागम ने फैलाई लक्षण संत के जानो ऐसे रघुपति कहे भरत को जैसे संतन के लक्षण सुन भ्राता अगणित श्रुति पुराण विख्याता संत असंत ही कह असि करनी जिमे कुठार चंदन आचरनी काटे परस मले सुन भाई निज गुण दे सुगंध बसाई ताते सुरसी सन चढ़त जग बल्लभ श्रीखंड अनलता ही पीटत गनही पर सुबदन यह दंड विषय अलंपट सील गुना कर पर दुख दुख सुख सुख देखे पर सम अभूत रिपु विमद विरागी लोभा मर्ष हर्ष भय त्यागी कोमल चित दीनन पर दाया मन वच क्रम मम भक्ति अमाया सब ही मान प्रद आपु अमानी भरत प्राण सम मम ते प्राणी विगत काम मम नाम परायन शांति विरति विनती मुदितायन शीतलता सरलता मैत्री द्विज पद प्रीति धर्म जन्यत्री ए सब लक्षण बसहि जासुर जाने हुतात संत संतत पुर संदम नियम नीति नहीं डोलहि परुष वचन कबहु नहीं बोलहि निंदा स्तुति उभय सम ममता मम पद कंज ते सज्जन मम प्राण प्रिय गुण मंदिर सुख पुंज धर्महीन जन तार्किक कोरे बहु वितंडे कृत घन ठोरे जाए जहां फूट फैलाए अत्याचार अनाचार बढ़ाए अतिशत विष घट मधुमुख वाले बाहर सुंदर भीतर काले तथा कथित असंत पहचाने जाते रघुपति यथा बखाने सुनहु असंतन कीर सुभाव भूलहु संगति करै नकाऊ कलन हृदय अति ताप विशेषी जनहि सदा पर संपत्ति देखी जय कहु निंदा सुनहि पराई हर्षहि मनहु परिनिधि पाई काम क्रोध मद लोभ परायन निर्दय कपटी कुटिल मलायन बैरु अकारण सब काहु सो जो कर हित अनहित ताहु सो झूठै लेना झूठै देना झूठै भोजन झूठ चबेना बोलहि मधुर बचन जिमि मोरा खाई महा अहि हृदय कठोरा पर द्रोही पर दार रत पर धन पर अपवाद ते नर पावर पाप में देह धरे मन जान काहू की
नहीं करही मोह बस द्रोह परावा संत संग हरि कथा न भावा अब गुण सिंधु मंद मति कामी वेद विदूषक पर धन स्वामी विप्र द्रोह पर द्रोह विशेषा दंभ कपट जिय धरे सुवेशा ऐसे अधम मनुज खल कृत युग त्रेता नाही द्वापर कछुक बृंद बहु होहि कल युग माही देश भक्त निज जाति हित देह भी दे दे दान जनपद के जन हो तथा करे ग्रंथ सब गान अधिक सुमेल संगठन हो सेवा पर उपकार न्याय नीति पालन करे सत्य धर्म आचार ऐसे प्रजा वर्ग को राघव देव दयाल कहते हित सत्य सुवचन करते बहुत निहाल एक बार रघुनाथ बुलाए गुरु द्विज पुरवासी सब आए बैठे गुरु मुनि अर द्विज सज्जन बोले बचन भगत भव भंजन सुनहु सकल पुर जन मम बानी कहु न कछु ममता उर आनी नहीं अनीति नहीं कछु प्रभुताई सुनहु करहु जो तुमहि सोहाई सोई सेवक प्रियतम मम सोई मम अनुशासन माने जोई जो अनीति कछु भाषो भाई तो मोहि पर जऊं भय बिसराई बड़े भाग मानुष तनु पावा सुर दुर्लभ सब ग्रंथ ही गावा साधन धाम मोच कर द्वारा पाई न जय पर लोक समारा सो परत्र दुख पावई सिर धुन धुन पचताई काल ही कर्म ही ईश्वर ही मिथ्या दोष लगाई एही तन कर फल विषय न भाई स्वर्ग स्वल्प अंत दुखदाई नर तन पाई विषय मन देही फल सुधाते शट विशलेही ताहि कबहु भल कहे न कोई गुंजा ग्रही परस मन कोई आकर जारी लक्ष चौरासी जो निभ्रमत यह जीव अविनाशी फिरत सदा माया कर प्रेरा काल कर्म स्वभाव गुण घेरा कबहु करी करुणा नर देही देत ईस बिनु हेत सनेही नर तन भव बारिधि कहु बेरो सन्मुख मरुत अनुग्रह मेरो करन धार सतगुरु दृढ़ नावा दुर्लभ साज सुलभ करी पावा जो न तरे भव सागर नर समाज अस पाए सो कृत निंदक मंद मति आत्महन गति जाए जो पर लोक इहां सुख जय हूँ सुनि मम बचन हृदय दृढ़ गह सुलभ सुखद मारग यह भाई भक्ति मोरी पुराण श्रुति गाय ज्ञान अगम प्रत्युह अनेका साधन कठिन न मन के टेका करत कष्ट भव पावई को भक्ति ही न मोहि प्रिय नहीं सो भक्ति सुतंत्र सकल सुख खानी बिनु सत्संग न पावही प्राणी पुण्य पुंज बिन मिलही न संता सत्संगति संस्कृति कर अंता कहूँ भक्ति पथ कवन प्रयासा जोग नमक जप तप उपवासा सरल स्वभाव न मन कुटिलाई जथा लाभ संतोष सदाई मोर दास का है नर आसा करहु तो कहूँ कहाँ विश्वासा बहुत कहूँ का कथा बढ़ाई यही आचरण बस में भाई पैर न बिग्रह आसन त्रासा सुख में ताही सदा सब आसा अनारंभ अनिकेत अमानी अनग आरोप दक्ष विज्ञानी प्रीति सदा सज्जन संसर्गा तृण सम विषय स्वर्ग अपवर्गा भगति पच हठि नहीं सटताई दुष्ट तर्क सब दूर बढ़ाई मम गुण ग्राम नाम रत गत ममता मदमो ताकर सुख सोई जानई पर आनंद संतो सुनत सुधा सम वचन राम के गहे सबनी पद कृपा धाम के सुनत सुधा सम वचन राम के गए सबनी सब कृपा धाम के परिशिष्ट
श्रेष्ठ सुविशिष्ट है पर करणों का सार। संत कवि की रचना से संग्रह सहित विचार। जय राम जय जय राम। मननशील जन के लिए है उपयोग शुरू। जी जीवन में ज्योति दे भर कर भाव अनूप। जय राम जय जय राम। भरत मिलाप कांड पहला सर्ग पृष्ठ संख्या 558। बड़े बंधु को देख कर रण में पड़ा चेत। दुखी विभीषण जी हुए भर कर दोनों ने बहुत मग्न हो शोक में करने लगे विलाप। शव के समीप हो खड़े करते थे अनुताप। पराक्रमी सुचतुर वर जगत में अति विख्यात। नीति निपुण प्रवीण नर बलि वीर मम भ्रात। शैया स्वर्ण पलंग थी तुझे सदा अनुकूल। लघु में लखपत हो क्यों रहे रमा हो धूल। स्वर्ण भूषित वर भुजा दोनों आज पसार। रज में क्यों हो रम रहे सिर से मुकुट उतार। फीके क्यों दो नयन है जो थे कमल समान। सिर सूना कैसे हुआ तज कर मुकुट महान। शस्त्र धर में श्रेष्ठ कर तेरे गिरने साथ। टूटा पुल नई नीति का धरनी बनी अनाथ। कलह धर्म की मिट गई पराक्रम है नाश। सुगति वीरों की ना रही साहस हुआ विनाश। नरवर तेरा पतन यह है ऐसी ही हान। सूर्य का मानो गिरा भूमि पर तो विमान। तब में डूबा चांद है कीचड़ में रमियान। ज्वाला उष्मा भी ना रही रहित चेतना प्राण। हुआ हीन जड़ मूल से अब तो सर्व उद्योग। धरणी विधवा हो गई तेरा हुए वियोग। जो तू सोया धूल पर लंका बनी आसार। जीवन ही ना हो गया असुर राज घर बार। राघव झंझावात ने असुर भूप भर पेड़। शाखा पल्लव मूल से है फेंका दूर उखेड़। इक्ष्वाकु वंशज सिंह ने असुर राज गजराज। हनन किया रण खेत में बाहुबल से आज। रामचंद्र सुमेघ ने बरस बाण बहुभान। दावानल तो आसुरी सभी कर दी शान। मरा पड़ा है वीर वर राघव के खाबार। सुना नीरस सर्व है अब असुर संसार। शोकाकुल व्याकुल बहुत बिलक बिलक दिल घोल। लघु भाई तारो रहा होकर डामा डोल। बोले रामचंद्र जी हे नरवर तरवीर। करो नहीं रोदन अधिक बनो न बहुत अधीर। असुर राज था शक्तिधर पराक्रम युत गुणवान। महापुरुष था देश में तेज ओज का स्थान। जो हारा कभी ना कहीं लेता बर्दल जीत। दैव योग से है मरा हुआ काल विपरीत। जो मरते हैं सूर में समर कर्म आरूढ़। क्षत्र धर्म को पालते देश भक्ति कर गूढ़। उनका शोक न उचित है वीर कर्म अनुसार। जन सेवा में वीर वर पाते हैं भव पार। जिसने जीते देश बहु विजय किया सुर लोक। काल नियम में वह मरा तो करो नहीं शोक। निश्चित विजय न समर में दो में जीते एक। लड़ता मरता आप है वापर हने अनेक। क्षत्रिय जन की यह गति कहते पुरुष पुराण। हरि कुमारे समर में वादे देवे प्राण। समर में सोवे जो नर रक्षण व्रत को धार।
संसार उसका शोक अनुचित है, यह है धर्म विचार। कर निश्चय इस कथन पर मन से शोक निवार, उत्तर क्रिया सब करो ताह कर्म संस्कार। राघव के सुन कथन सुहाने, बीत राग पन रस रसाने, उतार चित्त बुद्धि दर्शाने, वीर भर्य के शोक मिटाने। कहा विभीषण ने रघुराई, तब कथन है पूरी सच्चाई। रावण था योद्धा वर भार, वह तो कभी मिला था हार। तुझसे शांत हुआ है ऐसे तट पर सागर लहरे जैसे, पर वह था पर नारी हारी। मम बंधु शत्रु मनकारी, मेरा शत्रु था वह तथा ही, कोई किसी का हो यथाई। सब जनों के अहित मेरा था, रहता निश्चिन मद में माता। हम दोनों का वैरी भारी, सबका शत्रु अत्याचारी। मानव मंडल को दुख दाता, ऋषि मुनि जन को था सताता। इस कारण जन शत्रु सरी के, जले अग्नि में उचित नदी के। उचित नहीं इसे दाह देना, ज्वाला में इसको रख लेना। भाव विभीषण के पहचाने, राघव ने वे उचित न जाने। उनको नाती वे भक्ति भाती, चापलूसी जो कही जाती। भाव गंभीर से वे बोले, वचन उदार चित्त से तोले। मुझे उचित है तुझे बताना, सार मर्म धर्म का सुनाना। गिरा जब ही से तेरा भाई, रहे नहीं कुछ बैर लड़ाई। शांत हुआ है झगड़ा सारा, अब प्रयोजन है न हमारा। है यथा यह बंधु तेरा, वैसा ही अब है तू मेरा। महापुरुष था बल में पूरा, बड़ा विजेता जग में शूरा। पुरुषार्थ युत अति उद्योगी, वीर धीर था गुणी निरोगी। करो दाह कर्म का जैसे, सविधि जन किया करते ऐसे। हुए जगत में बहुत विजेता, जाति धर्म के योद्धा नेता। पर धन धरणी जन के जेता, कहे गए भी आत्मवेता। पर राघव सा और नदी का, वैरी जिसको बंधु सरी का। जो नहीं लोभी नहीं द्वेषी, पर संपत का जो न गवेशी। रक्त की बह रही जब धारे, कोशों में न पड़ी तलवारे। उस समय शत्रु शव सिराने, वैर रहित राघव ही जाने। जय का लाभ जिन्होंने पाया, विजित जनों पर सिक्का जमाया। ऐसे वे जन हुए हत्यारे, पर जन दास किए दुखियारे। राघव ऐसे थे गतरागी, कर्तव्य योगी परम त्यागी। भेदभाव उन्हें नहीं भाया, उसने रावण बंधु बताया। राघव आज्ञा से उस बारी, दाह कर्म की हुई तैयारी। रोदन करती थी वर नारी, बसी वियोग में अति दुखियारी। उनमें थी जो मुखिया मानी, मंदोदरी नाम पटरानी। रुदन लगी करने पति ना, जल ही ना बीना बत दीना। वह बोली ओ रोती रोती, पति वियोग में व्याकुल होती। देव असुर जिससे भय खाते, जिस सम्मुख मनुज ना आते। ऋषि मुनि सब जिससे भागे, आश्रम स्थान जाते त्यागे। पड़ा धूलि पर वह है सोता, काल नियम के वश में होता। जिसने मारे वीर निराले, दिव्य देवी शक्ति भी वाले। उसको मारे जनवनचारी,
काल गति विपरीत है भारी, राघव ने तुझको है मारा, मुझसे जावे नहीं बिचारा, राघव की ले करके छाया है आप यमराज ही आया, हत हुए हो बाण से प्यारे, भाव गिरे हैं अंग तुम्हारे, अंग बने हैं तेरे नीले, कांटे लगे हैं सर नुकीले, जिन पर भूषण शोभा पाते, बाण बिंद में है दिखलाते, लग रही है बाण की मेके, सर शूल बिन स्थान न देखे, चाहती हूँ गले मिल जाऊं, सर बिन अंगुल अंग न पाऊं, मेरे प्राण प्रिय रखवारे, मुझे त्याग तुम कहाँ सिधारे, राघव ने आश्वासन ऐसा दिया उचित उस वेला जैसा, जग में जन वश मरना जीना, वो ना बांधव मेल विहीना, माना नहीं सुनो गुण वाली, काल नियति है सबन निराली, निमित्त मात्र मानव माना, विधि के नियम नियति है नाना, उसमें है ये विश्व पिरोया, कटे वही जो हो बेबोया, शांत बनो धैर्य को धारो, होना यही था यह विचारो, उसमें है ये विश्व पिरोया, कटे वही जो हो बेबोया, शांत बनो धैर्य को धारो, होना यही था यह विचारो, नमो नमः श्री राम तुझको नमो नमः, नमो नमः नमो नमः नमो नमः नमो नमः, तुमको नमो नमः, नमो नमः महाराज तुमको, नमो नमः महाराज तुमको, नमो नमः नमो नमः महाराज, नमो नमः नमो नमः नमो नमः नमो नमः, नमो नमः नमो नमः नमो नमः नमो नमः, नमो नमः श्री राम तुमको नमो नमः, नमो नमः श्री राम तुझको नमो नमः, नमो नमः श्री राम तुझको नमो नमः, नमो नमः महाराज तुमको नमो नमः, नमो नमः महाराज तुमको नमो नमः, नमो नमः गुरुदेव तुमको नमो नमः, नमो नमः गुरुदेव तुमको नमो नमः। सर्वशक्तिमते परमात्मने श्रीरामाय नमः, सर्वशक्तिमते परमात्मने श्रीरामाय नमः, सर्वशक्तिमते